आज जब बच्चे छत पर खेल रहे थे तभी उनको ऊपर से एक एरोप्लेन गुजरती हुई दिखाई दी और बच्चे मेरे पास में आए और आसमान की तरफ इशारा करने लगे और मेरे को उसको देख के एक आइडिया आया। और देखोगे इसमें उनके लिए क्या लेकर आया, लेकिन इसको खोलने से पहले अगर आपको भी एरोप्लेन पसंद है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो ये है वो अमेजिंग एरोप्लेन जिसके पंख इस प्रकार से खुलते हैं। इसके आगे की साइड दो पहिए लगे हुए हैं जो कि गोल गोल घूमते हैं। प्लेन की दोनों साइड में बूस्टर लगे हुए हैं और पीछे की साइड भी दो पहिए लगे हुए हैं। लेकिन ये प्लेन उड़ने वाली नहीं बल्कि जमीन पर चलने वाली है। जब मैंने इस प्लेन को जमीन पर रखकर धक्का दिया तो ये काफी तेज गति से आगे की ओर चलने लगी और मुझे तो इसको चलाकर काफी मजा आया और मैंने इसे जब बच्चों को दिया तो बच्चे खुशी से नाचने लगे।